हेलो नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं साइंटेक विजन यूट्यूब हिंदी चैनल। मैं हूं संजय, स्वागत करता हूं आप सभी का। दोस्तों, आप लोगों के काफी दिनों से कमेंट लगातार आ रहे हैं कि कोई ऐसा पीसी बिल्ड कराइए जो कम बजट का हो, लेकिन उसके अंदर हम आज के डेट में अपडेट सभी सॉफ्टवेयर्स जैसे फोटोशॉप हो गया, कोरल ड्रॉ हो गया, लेटेस्ट वर्जन, ये सारे के सारे कुछ ऑनलाइन वर्क वगैरह भी हम कर सकें, या फिर यूट्यूब वीडियोस वगैरह अगर हम स्टार्ट करना चाहते हैं, बिगनर्स हैं, तो हम उसके अंदर कर पाएं। यानी कि अगर कमटेसिया वगैरह हो गया, फिल्मोरा वगैरह हो गया, इस लेवल का जो एडिटिंग सॉफ्टवेयर है ये सब भी चल जाए विदाउट ग्राफिक, कम से कम बजट के अंदर कोई बिल्ड करा दीजिए। सो उसी के बारे में हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं कि कम से कम बजट में ऐसा कौन सा पीसी आज के रेट में आपको जो है बिल्ड करना चाहिए जो आप लोगों का इस तरीके के वर्क के लिए साथ दे सके। या फिर अगर आपको मार्केट में बैठ करके कोई शॉप वगैरह खोलना है, डिजिटल स्टूडियोज वगैरह खोलना है, या फिर ग्राफिक डिजाइनिंग वगैरह का कोई भी काम करना है, या ऑनलाइन का कोई भी काम करना है, तो कम से कम कौन सा पीसी बिल्ड करना चाहिए जो आज के सारे काम को कर सके। सो इसे समझने के लिए आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और सब्सक्राइब होते ही बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं नई वीडियो अपलोड करूं उसकी इंफॉर्मेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, हम बात करते हैं। तो इसके अंदर सबसे पहले मैं बताना चाहूंगा कि आज के डेट में उसको कुछ दिनों तक आप यूज कर सकें, उसके लिए कम से कम की अगर हम बात करें तो आपके पास i3 थर्ड जनरेशन होना ही चाहिए। अगर बजट का उतना ज्यादा इशू नहीं है तो i3 के अंदर ही आप जनरेशन ऊपर वाले भी ले सकते हैं, 9th जनरेशन का भी ले सकते हैं, जो और भी फास्ट आपका वर्क करेगा। लेकिन इस वीडियो के अंदर चूंकि कम से कम प्राइस की हमें बात करना है, तो हम बात करेंगे i3 थर्ड जनरेशन की। तो इसके अंदर जो सीपीयू है, बड़ा ही फेमस सीपीयू है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये इंटेल कोर i3 3220, ये थर्ड जनरेशन का बड़ा ही फेमस प्रोसेसर है, बहुत ही अच्छा काम करता है। 3.3 गीगाहर्ट्ज पर 1155 वाले सॉकेट में ये लग जाता है। 55 वाट का ये जो है ग्राफिक 2500 इसके अंदर लगा रहता है। तो ये बड़ा ही पावरफुल है, अपने आप के अंदर बड़ा ही फेमस है, और इसका प्राइस बहुत ही अच्छा फिलहाल मिल रहा है। 3500 रुपए के आसपास में ये आपको मिल जा रहा है। अगर आप इसको ऑफलाइन ट्राई करेंगे तो ये और भी हो सकता है आपको सस्ता मिले। अगर नहीं मिल रहा है ऑनलाइन, ठीक है, तो जो भी प्रोडक्ट ऑनलाइन सही है आप ऑनलाइन बाय कर लें, और बाकी के प्रोडक्ट आप ऑफलाइन बाय करके अगर आप सीपीयू बिल्ड करते हैं तो आपको बहुत ही सस्ता पड़ेगा। तो ये कम से कम ये प्रोसेसर होना चाहिए जो कि बहुत ही बेहतर है। अपने आप में मैं खुद अपने घर में चलाता हूं, मेरा लड़का इसी पर वर्क करता है फुल्ली, बिल्कुल भी एडिटिंग्स का कोई भी काम नहीं रुकता, किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट जब हमने इसको लिया था उस वक्त ये करीब 7200-300 रुपए का हुआ करता था, तो अभी काफी सस्ता है, आप इसके साथ जा सकते हैं, बजट कम है तो। ये आप जो है सीपीयू सेलेक्ट कर लें, और उसके बाद ये जिस मदरबोर्ड में लगेगा वो H61 होना चाहिए। H61 मदरबोर्ड ही आपको बाय करना है। जैसे कि आप ये देख पा रहे हैं, HIS का H61, उसके बाद मरकरी का है फिलहाल 3900 रुपए, उसके बाद जो है ये इंटर का है 3532 रुपए दिखा रहा है। लेकिन मदरबोर्ड ऑनलाइन हमेशा महंगे देखे गए हैं। अगर आप H61 का ऑफलाइन मार्केट में देखते हैं किसी दुकान पर जाकर के, तो आपको 2800 से 3000 रुपए तक एक बेहतर मदरबोर्ड आपको मिल जाएगा। आसूस वगैरह का मिल जाएगा, हो सकता है गीगाबाइट का भी मिल जाए। तो आप मदरबोर्ड एक बार ऑफलाइन जरूर ट्राई करें, हो सकता है ऑफलाइन आपको 3000 रुपए के आसपास मिल जाएगा। उसके बाद की अगर हम बात करें हार्ड डिस्क की, तो हार्ड डिस्क कम से कम 1 TB आज के रेट में होना ही चाहिए, क्योंकि बहुत सारी चीजें हमें स्टोर करना होता है, स्टोर करके रखना होता है। तो 1 TB का फिलहाल प्राइस WD ब्लू वाली ही लगानी है, उसके अंदर 2797 रुपए पड़ रहा है, यानी कि 2800 रुपए, जो कि काफी बेहतर प्राइस है। अगर आप इसको मार्केट से देखेंगे तो करीब 3000 रुपए का पड़ेगा। तो अगर आपको पैसे बचाने हैं तो आप ऑनलाइन भी, यहां पर 100-200 रुपए मायने नहीं रखता आपके लिए, अगर मायने रखता है तो आप ऑनलाइन मंगा लीजिए, अन्यथा इसको ऑफलाइन आप बाय कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप जो है ये हार्ड ड्राइव आप लगाएंगे। उसके बाद की अगर हम बात करें रैम, तो इसके अंदर कम से कम 4 GB रैम होना ही चाहिए। 4 GB ठीक है,
इस लेवल पर कोई प्रॉब्लम नहीं है। 4GB के साथ आप अच्छा काम कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। 4GB DDR3 इसके अंदर रैम लगेगा 1600 मेगाहर्ट्ज के अंदर। यह आपको पड़ जाएगा 1000 रुपए के आसपास। अगर ऑफलाइन देखेंगे तो थोड़ा और भी आपको सस्ता मिल सकता है। अगर नहीं मिल रहा है सस्ता तो आप ऑनलाइन मंगा सकते हैं। तो ऑफलाइन पीसी बिल्ड करने के लिए आप ऑफलाइन ही ट्राई करें, आपको काफी चीजें सस्ती मिल सकती हैं। उसके बाद जो है आपको लेना होगा कीबोर्ड वगैरह। अगर इससे पहले हम सीपीयू तक ही सीमित रखें तो जैसे कि रैम हो गया, मदरबोर्ड हो गया, सीपीयू हो गया, और एक बचता है कैबिनेट और पावर सप्लाई। तो ऑफलाइन मार्केट से आप इस पीसी के लिए अगर आप कैबिनेट बाय करते हैं 1000 रुपए का, तो विथ पावर सप्लाई आपको मिल जाएगा बहुत ही बेहतर कंडीशन में, जो कि इस मदरबोर्ड को इसका लोड लेने के लिए बिल्कुल सक्षम होगा। किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं है। जेब्रोनिक्स का भी अवेलेबल है या फिर इंटर का भी अवेलेबल है। बहुत सारे ब्रांड्स हैं जो 1000 रुपए में आपको विथ पावर सप्लाई आपको कैबिनेट प्रोवाइड कराती हैं। आप वो पावर सप्लाई लेकर के आ सकते हैं। तो अगर ये कॉस्टिंग अगर आप देखें यानी सीपीयू तक, तो ये करीब करीब 11 साढ़े 11,000 रुपए तक का आपको सीपीयू बन जाता है। यानी कि कंप्लीट सीपीयू 11 से साढ़े 11,000 तक का आपको बन गया। उसके बाद की अगर बात करें तो कीबोर्ड है, कीबोर्ड माउस, जैसे कि जेब्रोनिक्स का जुड़वा आप यहां पर देख पा रहे हैं 535 रुपए। ये ऑफलाइन में ट्राई करेंगे तो 300 से 350 रुपए में आपको मिल जाएगा। तो ऑफलाइन आप जरूर ट्राई करें इंटर वगैरह का, फिर या फिर जेब्रोनिक्स से क्वांटम का भी यहां पर 444 रुपए दिखा रहा है। आप अगर ऑफलाइन देखेंगे तो करीब 300 350 रुपए के बीच में ये आप दोनों ही चीजें आपको मिल जाएगा। तो ये सब ऑफलाइन आप एक बार जरूर ट्राई करें। बहुत ही जबरदस्त प्राइस आपको मिलता है ऑफलाइन मार्केट में, खास करके पीसी बिल्ड करते समय। उसके बाद जो है मॉनिटर्स आ जाते हैं 18.5 इंच के अंदर। ये मॉनिटर आपको पड़ रहा, फिलहाल ये जो है आउट ऑफ स्टॉक है। ये करीब करीब 5000 से नीचे नीचे का पड़ना चाहिए, लेकिन ये अभी फिलहाल दिखा रहा है 6000 रुपए के आसपास, तो ये कॉस्टली है। उसके बाद की अगर हम बात करें तो HP का 18.5 इंच के अंदर ये मिलेगा आपको। कम से कम आज के रेट में 18.5 इंच होना ही चाहिए, जिस पर आप सारे के सारे काम एक बेहतर तरीके से कर पाएंगे। ये आपको पड़ जा रहा है 4795 यानी कि 4800 रुपए का। तो यानी कि इतना 18.5 इंच के अंदर अगर 4800 रुपए में मिल रहा है तो काफी अच्छा प्राइस हो सकता है। तो आप इसको भी बाय कर सकते हैं। TN पैनल के साथ में ये है। उसके बाद जो है लेनोवो का अगर बाय करना चाहते हैं तो ये करीब पड़ रहा है आपको 5000 रुपए में। आप इसको भी बाय कर सकते हैं। ये सबको भी एक बार ऑफलाइन ट्राई करें, हो सकता है ऑफलाइन में आपको सस्ता मिल रहा हो। अगर ऑफलाइन महंगा हुआ तो आप ऑनलाइन, जो भी चीजें ऑनलाइन सही है पहले आप उसको ऑनलाइन मंगा लें। जब वो आपके पास आ जाए तो ऑफलाइन से जो कुछ भी मिलने वाला है वो आप वहां से ले करके और आप पीसी बिल्ड कर लें बिल्कुल बेहतर तरीके से। जबरदस्त पीसी और बहुत ही सस्ते में आपका काम बन जाएगा। उसके बाद जो है इस तरीके से आप देख सकते हैं, ये है मॉनिटर डेल के अंदर 19.5 इंच में आपको पड़ रहा है 4719 रुपए। तो काफी अच्छा प्राइस इसका भी है। 19.5 इंच के अंदर इसको 20 इंच भी मान सकते हैं और काफी बेहतर तरीके से आप इस पर काम वगैरह कर सकते हैं। काफी अच्छा साइज है, बीजीए पोर्ट वगैरह के साथ में ये आपको मिल जाएगा। तो इस तरीके से अगर 5000 के आसपास देखा जाए तो करीब करीब 16-17 हजार के बीच में आपका कंप्लीट पीसी रेडी हो जाता है। यूपीएस आपको अलग से लेना पड़ेगा, करीब 1500 रुपए का यूपीएस आपको लगेगा। यानी कि 18,000 रुपए के आसपास में आपको एक बेहतर पीसी i3 थर्ड जनरेशन बनकर के रेडी हो जाएगा, जिसके अंदर आप लगभग सभी काम कर पाएंगे। आज के रेट में जितने भी लेटेस्ट सॉफ्टवेयर हैं सारे के सारे आप उसके अंदर चला पाएंगे। तो दोस्तों ये थी इन्फॉर्मेशन। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। दोस्तों कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में बताएं। अगर अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करते ही बेल आइकन पे क्लिक करना ना भूलें, ताकि इस टाइप की बहुत सारी वीडियोस में लेकर के आता रहता हूं, जिसकी इन्फॉर्मेशन आपको लगातार मिलती रहेगी। और नेक्स्ट वीडियो कौन से टॉपिक पर चाहिए प्लीज आप वो भी बताएं। और i3 का नेक्स्ट जनरेशन भी अगर आपको देखना है और कोई हैवी पीसी बिल्ड करनी है तो प्लीज कमेंट कीजिए, मैं उस पर पीसी बिल्ड करने की कोशिश करूंगा। और दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताओ। और इस सारी वीडियोस को प्लीज अपने व्हाट्सएप ग्रुप में, अपने फेसबुक ग्रुप में शेयर करते रहें, ताकि ये सारी इंफॉर्मेशन जो सभी लोगों तक पहुंचे और चैनल को भी सपोर्ट हुआ करे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और किसी अच्छी जानकारी के साथ। तब तक के लिए थैंक यू, हैव ए नाइस डे, बाय बाय।